मित्रांनो आपण खूप प्रवास केला आहे आणि अनेक ठिकाणी प्रवास केला आहे आज आयुष्यात पहिल्यांदा आपण फर्स्ट क्लास फर्स्ट ए सी चा एक्सपिरियन्स घेणार आहोत रेल्वेची प्रीमियम सर्व्हिस आहे ही आणि खूप छान सर्व्हिस आहे तर बघूया ही सर्व्हिस कशी आहे कसे डबे मिळतात आणि तुम्हाला कशी प्रावेसे मेंटेन होती ती बघण्यासारखी आहे तर नक्कीच बघूया साठी ह्या ट्रेनमध्ये तुम्हाला आंघोळीसाठी वेगळा बाथरूम दिला आहे आणि शौचालय वेगळं आहे तर ही सुविधा पण ॲडिशनल आहे की रेल्वेमध्ये तुम्हाला आंघोळीसाठी एक वेगळं बाथरूम आहे आणि खूप सुंदर बाथरूम आहे स्वच्छता मेंटेन आहे आणि अशा प्रकारे ए बी सी डी असे तुमचे प्रायव्हेट रूम्स आहेत मग त्यामध्ये चारचं आणि दोनचं असे वेगवेगळे त्यांचे पार्ट्स आहेत आणि हा पुरा कॉरिडोअर जो आहे तो तुमचा पर्सनल आहे चला पडदे आहेत आणि खूप सुंदर असा प्रवास होणार आहे तर नक्की स्टे टून आणि आमच्यासोबत राहा फर्स्ट टाइम येस फर्स्ट टाइम फर्स्ट एसी फर्स्ट क्लास फर्स्ट क्लास मजा आ रहा है देख कितना डिफरेंस है ना बहुत डिफरेंस है आप जैसे पैसे दोगे हाँ. आपको फैसिलिटीज वैसी मिलेगी इधर हम लोग तीन लोग थे तो हम लोग ने ये चार वाला बुक किया था तो हम लोग को ट्वेंटी वन ट्वेंटी मिला है दो लोग रहेंगे तो एक टूप रहता है और एक डोम जैसा रहता है तो हमको ये अलॉट हो गया तो ये ट्रेन कहाँ से बनती है आ, ये ट्रेन अभी लिंगपली से बनी हुई है हम लोग एक्चुअली बेगम के एरिया में थे तो हमको आइडिया नहीं था कि ये बेगम स्टेशन है वहाँ पे भी रुकती है हम लोगों ने बोर्डिंग नहीं चेक किया था तो इनकेस अगर आप इन फ्यूचर में आ रहे हो और बुक कर रहे हो लिंगापरी से तो आप और बेगम पेट में रह रहे हो तो आसपास का बोर्डिंग चेक कर लेना तो एक दिन पहले चार्ट प्रिपेयर होने के पहले आप बोर्डिंग चेंज कर सकते हो तो हमने नहीं किया तो हमको चार सौ रूपए देके यहाँ पे आना ही पड़ा उसका फायदा ये हुआ की आपके हाँ। अलग से पैसे देके आपको बहुत दूर आना पड़ेगा क्योंकि चार्ट प्रिपेयर हो जाने के बाद बोर्डिंग चेंज नहीं होता है ये स्पेशली एच वन का जो आप टिकट बुक करते हो और दूसरी बात मैंने बुकिंग जब की थी तब मुझे सीट अलॉटेड नहीं हुई थी मैंने अपना चॉइस बताया था कि मुझे दो लोग और एक चाहिए और चार कंपार्टमेंट वाला चाहिए बिकॉज हम तीन लोग हैं चार लोग हैं तो आप यूजली वो चूज़ करोगे तो आपको हो जाएगी अलॉट बट सीट नंबर और कौन सा आपका जैसे ए बी, बी सी डी है एच वन में ए बी सी डी ऐसा रो जैसा रहता है तो कौन सा है वो जब चार्ट प्रिपेयर होगा तो ही आपको मिलेगा

बाहर से रिलेटेड है नहीं तो नॉर्मली ऐसा होता है कि टॉयलेट के बाजू वाला दरवाजा मिल गया है वो खुल रहा है निपास आ रहा है तो आ, वो सारी चीजें यहाँ पे नहीं है प्लस सारी चीज़ें बहुत प्राइवेसी का ध्यान दिए आप अपना नहीं यहाँ पे मुझे लगता नहीं हॉकर्स लोग आते करके सकते हो। तो सच में फर्स्ट क्लास का मजा है पूरा इमरजेंसी का दिया हुआ है फुल सर्विस के साथ और काफ़ी चीज़ें बॉटल हैंगर्स आपके और भी चीज़ें टांगने के लिए चीज़ें फिर यहाँ पे प्लग्स आईना फिर चदर्स यहाँ पे बटन नीचे भी शायद टॉर्च लाइट रीड लाइट रीड लाइट चल रहा है हाँ, ये देखो रीडिंग करना चाहते हो रीडिंग कर सकते हो काफ़ी चीज़ें हैं तो आपको एक एक यूनिक एक्सपीरियंस के लिए डेफिनेटली तो करना चाहिए। करना चाहिए। आप आपका टाइम बचता है बट मेरे को ऐसा लगता है की अगर टाइम बचता है तो आप पैसे भी तो गवाते हो और इनकेस आपको अच्छा लग्जरी फील चाहिए तो आप थ्री ये थ्री थाउजेंड टिकट का और स्पेशल से हम लोग अभी बैठे सुबह पहुंच जाएंगे तो आराम से बोलेंगे थोड़ा बजट आपका तो, थोड़ा बजट बढ़ जाएगा हाँ, बट आपकी प्राइवेसी मेंटेन होगी सामान कोई लेके जा रहा है और अभी कोई चढ़ रहा है अरे अभी कोई आके बैठेगा धीरे से आपके सीट पे बैठ के खसकाएगा तो ये सारी चीजें सामान भी अच्छे से सब सिक्योर सब सिक्योर है मतलब बड़े बड़े बैग लाओगे सामान आप जितना लाना है लाओ एक ट्रक भर का सामान इधर ना इतना जगह ये लंबा पैर कर रहा हूँ मैं इतना जगह एक दो हाथ का इसके नीचे भी अभी भी खाली है अभी ऊपर का एक बंदा ही आएगा कितना सामान ला पाएगा वो तो उसका सामान भी रह पाएगा और काफी चीजें हाँ, हैं दूसरा ये वाली जो बुकी रहती है तो स्पेशली पेट्स वगैरह रहते हैं वो तो ये वाला कंपार्टमेंट यूज करते हैं क्योंकि ये इनका इंडिविजुअल पार्ट हो जाता है तो उसका एक प्रोसेस है आपको यहाँ पे थोड़ा देर एक डेढ़ घंटा पहले आके सारा प्रोसेस करना पड़ता है वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट वगैरह एंड देन उसका बहुत सारा एक फॉर्म रहता है वो घर के देना रहता है को, कै, कैट हो डॉग्स हो तो आप आराम से इसमें लाके रख सकते हो परमिशन है जस्ट आपको थोड़ा बहुत प्रोसेस करना पड़ेगा उसके फॉर्म कुछ हाँ। उसके पैसे अलग से लगेंगे ऐसे नहीं है इन्फॉर्म करना फॉर्म देना पड़ेगा हाँ। चार्ट प्रिपेयर होता है उसके बाद आपको सारा फॉर्म सबमिशन रेडी रखना है उनको दिखाना है वो दे देंगे और आपको बुक मिल जाती है तो डेफिनेटली एक्सपीरियंस अच्छा ही रहेगा तर अशा प्रकारे हा प्रवासात आम्ही सुरू करतो हा प्रवास मुंबई बंद असेल तर बघूया प्रवासात काय काय घालू कॉफी कशी येईल

तरह संध्या का कर? चाहा, यानी नास्ता सूज़, कॉफी कॉफी, सरे सर कॉफी, चाहा, कौफी। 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 चाहा चिप्स, चला चाहा चाय पे चर्चा, कॉफी पे चर्चा, ओके, कॉफी बाइट्स, कॉफी बाइट्स, नो चर्चा ओनली ख़राब करूँ आजले सहा पंचेचाळीस आणि आम्ही डॉमिनोज मधून मागवलाय पिझ्झा बेबी शो मी काय काय मागवलं आपण पिझ्झा पार्टी गार्लिक ब्रेड आहे सकाळपासून काहीच नाही खाल्लाय एकदा ऑर्डर <laughs> पिझ्झा आलाय ट्रेन निघून गेली तो आला नाही तर आता आम्ही थोडा सेफर साईड गेम खेळला आणि पिझ्झा आहे रेग्युलर पिझ्झा आहे तर डॉमिनोज एक व्हेज लोडेड पिझ्झा आहे तीन पिझ्झा आहेत भरपूर कॅचअप्स आहे ऑर्गॅनो आहे आणि डि डॉमिनोजची खूप सुंदर अशी डिलेवरी हो आहे तर तुम्ही ट्रेनमध्ये पिझ्झा सुद्धा मागू शकता ॲक्च्युअली आम्ही दुपारचं जेवण मागवलं पण ट्रेन लेट असल्या कारणाने आम्हाला जेवण मिळालं नाही आणि शेवटी आम्ही हे ठरवलं की आता पिझ्झा मागूया तर आता संध्याकाळी पिझ्झा पार्टी आणि आमचा एक मेंबर आता हात धुवायला गेला आहे तो आला की आम्ही हे सगळं फास्ट करा सो इट्स कॉल्ड पिझ्झा पार्टी चिडले खूप चिडले सात वाजलेत आणि आता मी दादरला पोहोचलो आहे बॅक टू फवे हन अशा करतो हा व्हिडिओ तुम्हाला आवडला असेल आवडला असेल तर नक्की लाईक करा सबस्क्राईब करा चला धन्यवाद